दारू पीने वाले और दारू नहीं पीने वाले में एक ही बात कॉमन होती है। कौन सी बात कॉमन होती है? दोनों एक दूसरे को चूतिया समझते हैं। अभी जो आपने वीडियो देखा ना, वो वीडियो में अगर साउंड इफेक्ट नहीं रहता तो वो वीडियो मजा नहीं आता। ठीक है, जो आपने देखा और उसको देख के आपने एंजॉय लिया, ठीक है, और अपना शरीर को भी चौंकाया और आपको लगा कि हाँ वीडियो में कुछ जान है, तो वो साउंड इफेक्ट के वजह से हुआ है। ठीक है, बिना साउंड इफेक्ट के आप इस वीडियो को एक बार आप देख लीजिएगा, बिल्कुल मजा नहीं आएगा। ठीक है, तो मैं अभी आपको दिखाने वाला नहीं हूं, लेकिन मैं बात करने वाला हूं कि ये जो साउंड इफेक्ट है जो आप डाउनलोड करोगे ये फ्री है, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। बहुत ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं यार मेरे वीडियोस के कमेंट में। ठीक है, वहां पे लोग पूछते हैं कॉपीराइट तो नहीं आएगा ना भाई, कॉपीराइट फ्री है ना भाई। मैं हर एक वीडियो में बोलता हूँ कि कॉपीराइट नहीं आएगा। सभी क्रिएटर्स यूज करते हैं, आप भी यूज कीजिएगा। बड़े बड़े क्रिएटर्स कॉमेडी वीडियो का साउंड इफेक्ट यूज करते हैं, आप भी इस्तेमाल कीजिए, बिल्कुल फ्री है, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। अब मैं बात करता हूँ इसी साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड कहाँ से करेंगे। ठीक है, एक वेबसाइट का लिंक दे रहा हूँ। ठीक है, एप्लीकेशन है, ऐप है, उसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा आपको ऐप का, उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। इस लिंक पे जाने के बाद आपको, ठीक है, जितना भी आपको साउंड इफेक्ट चाहिए, जो भी ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट और फनी साउंड इफेक्ट और गाली वाला भी साउंड इफेक्ट है, ठीक है, तो सभी के सभी साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको गूगल पे आना है। गूगल पे आने के बाद आपको माई इंस्टेंट्स करके सर्च करना है। ठीक है, इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ। डायरेक्ट आप उस पर क्लिक कीजिएगा, आप इस वेबसाइट पे पहुंच जाइएगा। जैसे आप इस वेबसाइट पे पहुंचेंगे, आपको जहाँ पे सर्च दिख रहा है 3 लाइन बने, वहां पे आपको इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा। ठीक है, तो आप इंस्टॉल कर लीजिएगा ऐप को। मैं ऐप को इंस्टॉल ऑलरेडी कर रखा हूँ, इसीलिए मेरे पास ऑप्शन नहीं आ रहा है। ये देखिए ऐप मेरे पास पहले से ही पड़ा है, ये रहा। ठीक है, इस ऐप में कोई भी पैसा नहीं लगता है, लेकिन एक दूसरा ऐप है उसमें पैसा लगता है। ठीक है, वो फालतू का एप्लीकेशन है जिसमें पैसा लगता है। तो आपको पैसा एक भी नहीं देना है, फ्री वाला साउंड इफेक्ट आपको यहाँ से यूज करना है। ठीक है, क्लिक करके मैं एक दो साउंड इफेक्ट आपको सुनाता हूँ। ठीक है, दो आपने साउंड इफेक्ट सुना, बेबी लाफिंग मैं सुना रहा हूँ आपको, ये घंटी बजने का साउंड इफेक्ट था। ठीक है, यहाँ पे इसी तरह बहुत सारा साउंड इफेक्ट है जो आपको चाहिए। ठीक है, पंच साउंड इफेक्ट है, बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिलेंगे। तो ये साउंड इफेक्ट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये सॉक्ड साउंड इफेक्ट था जिसके बारे में मैं अधिकतर वीडियो में बताया करता हूँ। ठीक है, जो लोग अधिकतर अपने साउंड इफेक्ट को यूज करते हैं वीडियो में, यहाँ पे ठीक है। तो अब आपको डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको इस लिंक वाले पे क्लिक करना है, जहां लिखा हुआ वहां पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, और उसके बाद नीचे आपको डाउनलोड MP3 करके ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा, ये डाउनलोड हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो आप लोग मुझे अगला वीडियो किस टॉपिक पे लाना चाहिए नीचे कमेंट किया करो यार। बिल्कुल कमेंट नहीं करते हो, बस आप अपने काम का चीज लेते हो और निकल जाते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे जो भी भाई नए हैं जुड़िए यार, सब्सक्राइब कीजिए, मुझे 1 लाख सब्सक्राइबर करवा दीजिए। ठीक है, और आप अपना कमेंट छोड़ते जाइएगा ताकि मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना सकूं। और जिस भी भाई को मुझसे बातचीत करना है, इंस्टाग्राम पे आइए, मैं आपका दिल से शुक्रिया करूंगा। ठीक है, और वहां पे हम बात करेंगे आपसे, क्या आप चाहते हैं, आपको क्या चाहिए, क्या सीखना है। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, जय।